अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, खानेवाल मोटर सेल पॉइंट यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं मोहम्मद अदनान। तो जी नाजरीन, जिस तरह से आप जानते हैं कि हम आपके लिए रोज़ाना की बुनियाद पर एक नई गाड़ी और यानी कि उसकी इंफॉर्मेशन लेकर हाज़िर होते रहते हैं। तो आज आपके सामने हाजिर खिदमत है 1978 मॉडल 135 और ये बमा जैक वाली ट्राली के साथ है। इसका साथ जो जैक वाली ट्राली है वो 6.5x11 की है। ये अभी इस वक्त आप ट्रैक्टर की कंडीशन देख रहे हैं, ठीक है। इस वक्त आप ट्रैक्टर और अभी हम आते हैं, ये जो जैक वाली ट्राली है ये इसकी कनेक्टिंग पाइप्स हैं, ठीक है। और ये जैक वाली ट्राली है 6.5x11 की। और आप इस वक्त ये ट्राली की कंडीशन भी देख लें, ठीक है। और इसकी लोकेशन जो है वो भी मैं आपको साथ साथ बताता चलूँ। लोकेशन मुल्तान की है और मालिक की डिमांड इस वक्त जो है वो 3,60,000 रुपये सेट की डिमांड है। इस वक्त आप देख रहे होंगे कि ये गाड़ी, ये देखें जैक भी उठा रहे हैं अभी, ठीक है। और इसके साथ साथ आपको ये भी पता चले कि ये गाड़ी इस वक्त भी मट्टी की लोडिंग पे चल रही है, ठीक है। अभी भी जिस वक्त हम वहाँ पर पहुँचे तो ये भाई जो हैं ये इसकी यानी कि गाड़ी की लोडिंग कर रहे थे, उस पर मट्टी डाल रहे थे, ठीक है। गाड़ी की परफॉर्मेंस जो है वो आप चेक कर रहे हैं, देख रहे हैं हर तरह से, ठीक है। और आपको मालिक का नंबर जो है वो हम नीचे डिस्क्रिप्शन में लिख देते हैं। नीचे हमने लिख दिया है, चलें इधर भी हम लिख देते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आपको आज की हमारी जो वीडियो है ये पसंद आएगी। एक नई वीडियो तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।